अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हमारे पास एक होटल i251 इसकी हम IMEI रिपेयर करेंगे। इसका इनवैलिड सिम शो हो रहा है, आप देख सकते हो। ये मेथड हर मॉडल पे काम करेगा। जो चाइना के कीपैड जितने ही फ़ोन है सब पे ये मेथड काम करेगा। यहाँ पे इसकी IMEI दिख रही है *#06#, देख सकते हैं 00 शो हो रहा है। मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन में चलते हैं। BMTK सेलेक्ट करना है। मेरिकल बॉक्स 2.82 आपने ओपन रखना है। कंट्रोल M प्रेस करके IMEI वाला ऑप्शन शो हो जाएगा। आपने ऑन वाले पे क्लिक छेड़ रखना है। मोबाइल ऑन, अपनी IMEI यहाँ पे डाल देनी है। IMEI चेंज करना इलीगल है, आप अपनी IMEI रिपेयर करें। जो बॉक्स जो है मोबाइल पे पीछे लिखी हुई है वही IMEI डालनी है। यहाँ पे मैं अपनी IMEI पेस्ट कर देता हूँ। सिंपल स्टार्ट पे क्लिक कर देते हैं। वेटिंग फॉर USB पोर्ट शो हो रहा है। ये आपने अपना मोबाइल कनेक्ट करना है। मोबाइल ऑन होना चाहिए। USB केबल पे इंसर्ट करनी है। कॉम पोर्ट वाले पे चेट रखना है। इसे कॉम पोर्ट हम टैप करते हैं। देख सकते हैं हमारी IMEI डन हो चुकी है। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मोबाइल को ऑफ करके दोबारा से ऑन करते हैं। फिर हम चेक करते हैं कि हमारी IMEI चेंज हुई कि नहीं। हमारा सिम वर्क करने आया कि नहीं आया, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे जेस के सिग्नल शो हो चुके हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे साथ जुड़े रहिए। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।